Hello, welcome to Arbind Singh Academy. We are discussing improvement in food resources. This is lecture number 4. I hope you have already watched part 1 to part 3 before watching this part 4. Pichli class mein humne baat kiya tha ki crop ka management, production management kaise ho sakta hai. Uske pehle humne baat kiya tha ki crop variety management kaise hoti hai. लेकिन आज थोड़ा मेरे मन में आया है कि हम शुरुआत करते हैं, पहले ये समझने की कोशिश करते हैं कि क्रॉप है क्या, किसको हम क्रॉप कहेंगे और क्रॉप क्या होता है। तो ऐसे प्लांट्स जो हम अपनी बेनिफिट के लिए कल्टीवेट करते हैं, उगाते हैं, ग्रोथ करते हैं, ग्रोन अप करते हैं, उसको हम कहेंगे क्रॉप। सो प्लांट्स, क्रॉप इज नथिंग एल्स बट प्लांट्स विच इज ग्रोन बाय ह्यूमन बींग। What is crop? चलिए crops. What is this? So crop the plants which is grown or which is cultivated. You can say better word cultivated by human being for their own benefit. Human being for their own benefit called crops, right? What kind of benefit it will give? किस तरह का ये benefit देता है? It gives the important nutrients for fulfilling daily requirement requirement of energy that is it contains carbohydrates, vitamins, minerals, fats, right, etc. So now let us discuss that what type of crops are there, how we can divide the division of crops. So types of crops. We are going to discuss type of crops. कितने तरह के crops होते हैं? तो crops can be divided into following types, and these are, you know, so basically it can be divided into 5 category. Cereal crops. Then there is a pulses. Then there is a vegetable crops and fruit crops and spices, and then there is another one called oil seeds and crop, and then fodder crops, right? So these are what they supply. They usually cereal crops supply carbohydrates for daily requirement. What protein do? Pulses supply proteins. What vegetables supply? Vegetables supply minerals and vitamins, bit of carbohydrates also, right? Oil seeds provides us fat
for daily requirement for energy, fodder scheme, food for animals, animals like cows, ox, buffaloes, whatever we have pet. So fodder crops provide the food for livestock, you know. So these are cereal crops supply us carbohydrates for our daily requirement, right? What are the type of crops called cereal crops? Like the crops which is like wheat, rice, that is paddy, maize, right? Paddy is crop, basically rice is not the name of crop but called paddy. Paddy, maize, you know, and then supply this maize, millets and sorghum, etc. These are some called cereal crops. Protein, who supply protein? Proteins are supplied by the different type of crops. Pulses are like gram, chana jisko kehte hain, chana, right? Black gram is called what? Black gram is called urad. Green gram that is called mung, right? And then lentil that is called masoor. Lentil that is called masoor, right? Lentil, masoor, and pigeon pea that is called arhar, right? So these are some pulses which provides us protein. Vegetables, and this is the fruits, you know, different type of fruits like apple, orange, cabbage, orange, cabbage, you know, these are black pepper, etc. These are provide some minerals and vitamins. Fats like soya bean, you can write soya bean, sunflower, right? And mustard, these are type of crops which will provide us mustard, groundnut, and linseeds, etc. This will provide us the necessary fats which will supply the energy and fat which will ultimately provide the energy for our daily requirements. Now another type of this is called fodder crops. And fodder crops, what they supply? These are the crops which will provide food for animals, that what we had already discussed. ये किस तरह के क्रॉप होते हैं? ओट्स होता है इसके अंदर, और इसके अंदर सूडान बरसीम होता है, बरसीम एटसेट्रा. तो ये जो होता है, ये डिफरेंट टाइप के क्रॉप्स होते हैं. इसके अलावा हम ऐसे क्रॉप के सीजन के आधार पे हम क्रॉप को डिवाइड कर सकते हैं. तो क्लासिफिकेशन ऑफ क्रॉप्स ऑन द बेसिस ऑफ सीजन. सीजन के आधार पे हम दो तरह से क्लासिफिकेशन कर सकते हैं. एक होता है खरीफ क्रॉप्स, और दूसरा होता है रबी क्रॉप्स. इसके टाइम ऑफ कल्टीवेशन क्या क्या होते हैं? तो इसका टाइम ऑफ कल्टीवेशन होता है, जो खरीफ क्रॉप होता है, ये जून से लेकर के
और अक्टूबर तक इसका सीजन होता है। इसका सीजन होता है जून से लेकर के अक्टूबर तक। जून में इसकी सोइंग होती है और अक्टूबर में इसकी हार्वेस्टिंग होती है। रबी क्रॉप्स जो होता है वो नवंबर में, बेसिकली नवंबर दिसंबर में इसकी क्या होती है, नवंबर दिसंबर में स्टार्ट होता है, इसकी कल्टिवेशन होती है। नवंबर टू इसकी रेंज होती है नवंबर टू अप्रैल, ये इसका सीजन होता है। तो डिपेंड अपॉन द डिफरेंट सीजन, डिफरेंट टाइम ऑफ सोइंग एंड कल्टिवेटिंग, द ड्यूरेशन इन विच दे हैव ग्रोन अप, दे आर मेनली डिवाइडेड इनटू टू कैटेगरीज। एंड अब इसमें कौन कौन से कैटेगरी होंगे, जो खरीफ क्रॉप्स होते हैं इसमें कौन कौन से क्रॉप होंगे, पैडी, मेज, पीजन पी यानी अरहर, राइट, ये होता है पीजन पी, एंड ग्राम, राइट, मस्टर्ड, ज्वार, बाजरा, ये सब जो होते हैं ये सारे क्या कहलाते हैं, मस्टर्ड तो बेसिकली रबी क्रॉप्स है, ग्राम इसके अंदर होता है, और इसके अंदर होता है मूंग मसूर भी इसी समय होता है। बेसिकली जो गांव के बच्चे हैं वो जानते होंगे मूंग को क्या कहते हैं, ग्रीन ग्राम, राइट, सो एंड ब्लैक ग्राम, दैट इज ग्रीन ग्राम इज मूंग एंड ब्लैक ग्राम इज नथिंग एल्स बट उरद, ब्लैक ग्राम, ये सब उरद, ये सब एक्सेट्रा, ये सब क्या है, ये सब खरीफ क्रॉप्स है। रबी क्रॉप्स क्या होते हैं, जो बेसिकली इसमें आते हैं व्हीट, रबी क्रॉप्स में आएंगे व्हीट, ठीक है, व्हीट के अलावा इसके अंदर आएंगे मस्टर्ड, इसके अंदर आएंगे ग्राम, ये लीन सीड एटसेट्रा। ग्राम इज बेसिकली दिस ग्राम इज बेसिकली द रबी क्रॉप्स, दैट इज ब्लैक ग्राम, काला चना इसको कहते हैं। ग्राम दो तरह के होते हैं, तो ये काला चना इसको कह सकते हैं, काला चना, तो ये लीन सीड, ये सब इस समय होते हैं। और पी, ये सब होते हैं एटसेट्रा, ये सब इसके अंदर कॉटन आप कह सकते हो कि इसके बदले आप लिख सकते हो कॉटन जो है वो इस समय होता है। तो ये सब जो है वो रबी क्रॉप्स हैं, ये जो है खरीफ क्रॉप्स हैं। इनको सीजन के आधार पे हमने डिवाइड किया कि दो अलग अलग कैटेगरी होती है, और इस कैटेगरी में इसमें कुछ कमर्शियल क्रॉप भी आते हैं, जैसे बहुत सारे क्रॉप्स हैं जो खरीफ और रबी क्रॉप्स में डिवाइड होते हैं, और ये कमर्शियल क्रॉप्स के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। कमर्शियल क्रॉप का सेंस है कि ऐसे क्रॉप जो इकोनॉमी पर्पज से, बिजनेस के पर्पज से कल्टीवेट किए जाते हैं, और उससे हमें डायरेक्ट जो है वो ये विटामिन और मिनरल्स प्राप्त नहीं होता, बल्कि डायरेक्ट मनी प्राप्त होता है, तो ऐसे को हम कमर्शियल क्रॉप कहते हैं। अब इसके बाद हमने बात किया था, एक वर्ड होता है जिसको कहते हैं ऑर्गेनिक फार्मिंग, ये क्या होता है, ऑर्गेनिक फार्मिंग ये क्या है, ये किसको कहते हैं ऑर्गेनिक फार्मिंग। आजकल बहुत ज़्यादा बहुत सारी ऑर्गेनिक इंडिया लिमिटेड करके कंपनी चल रही है, या बहुत सारी ऑर्गेनिक फार्मिंग की बात हो रही है कि ऑर्गेनिक है, पोटैटो है, ये ऑर्गेनिक है, ये है, वो ऑर्गेनिक है। ऑर्गेनिक फार्मिंग क्या होता है और इसे पहले समझते हैं, उसके बाद हम बात करेंगे और आगे। तो ऑर्गेनिक फार्मिंग क्या है, इट इज द सिस्टम ऑफ कल्टिवेशन in which minimum use of chemical and pesticides and maximum use of organic manure
right? Organic manure and compost. Compost, that is vermicompost. Compost and vermicompost. So these are the basically vermicompost. Let me write correctly. Vermicompost. इसका ज्यादा से ज्यादा यूज होता है और केमिकल वाली जो फर्टिलाइजर्स है उसका मिनिमम यूज होता है. तो इस सिस्टम ऑफ फार्मिंग को हम कहते हैं ऑर्गेनिक फार्मिंग. इसके क्या फायदे हैं और क्या नुकसान है ये देखते हैं कि इसके एडवांटेजेस क्या है, ऑर्गेनिक फार्मिंग के क्या फायदे हैं. सो एडवांटेजेज ऑफ ऑर्गेनिक फार्मिंग, व्हाट आर द एडवांटेजेज, एडवांटेजेज ऑफ ऑर्गेनिक फार्मिंग, व्हाट आर द एडवांटेजेज ऑफ ऑर्गेनिक फार्मिंग इज बिकॉज लेस फर्टिलाइजर एंड पेस्टिसाइड्स आर यूज, सो लेस साइट, इट इज ए हेल्दी फूड, इट इज हेल्दी फॉर ह्यूमन बींग एज देयर इज लेस यूज ऑफ केमिकल एंड पेस्टिसाइड्स राइट. तो इसलिए हेल्दी होता है. दूसरा इसका एडवांटेजेस क्या है कि इसमें पेस्टिसाइड का चूंकि कम से कम यूज होता है इसलिए इसमें रेजिस्टेंस डेवलप होती है, नेचुरल रेजिस्टेंस ऑफ एंटीबॉडी डेवलप्स एंड प्रोटेक्ट फ्रॉम द साइड इफेक्ट ऑफ केमिकल्स राइट, केमिकल्स. तो ये दो बातें होती है. अब इसके इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या है ऑर्गेनिक फार्मिंग का, ये मेन फीचर होता है, जो मेन फीचर ऑफ ऑर्गेनिक फार्मिंग क्या क्या इसके मेन फीचर है ये देखते हैं. मेन फीचर ऑर्गेनिक फार्मिंग के क्या क्या होते हैं वो समझने की कोशिश करते हैं. पहला, जैसे कि आपने देखा कि इसमें क्या होता है कि इसमें लीस्ट यूज ऑफ हर्बिसाइड्स एंड पेस्टिसाइड्स, there is least use of herbicides and pesticides right. Livestock excreta, that is cow dung etc, right na? urine etc, and livestock excreta and recycle farm waste and organic manure are used as fertilizers right now, to develop the fertility of the soil right. Now the next thing, biofertilizers are used these are formed
These are formed by blue-green algae by culture of blue-green algae. Blue-green algae for storage purpose biopesticides are used like neem and turmeric etc. Right, healthy cropping pattern are used to maintain the fertility of soil. Fertility of soil, right? Like mixed cropping, intercropping, etc. Right? So now let us discuss fertilizers. Fertilizers So what is fertilizer? Fertilizer is nothing else but the commercially produced compound the commercially produced compound, what kind of compound? Inorganic or organic. So right here, inorganic or organic compound which is used to increase, which is used to increase the fertility of soil called fertilizers. It contains the nutrients which is required for growth and development of the plants. For example, potassium, nitrogen, phosphorus, etc. are used as fertilizers. Urea, nitrates, so these are used as fertilizers. So these are some example which is considered as fertilizers. Now let us understand what are the advantages of fertilizers. What are the advantages? The first one is, we may write, it is easy to
use, it is easy to use and store. ठीक है. Second, it is easily available. It is easily and quick available. Quick availability. Leading of it. जल्दी से मिल जाता है. ऐसा नहीं है कंपोस्ट तैयार करने के लिए आपको महीना दो महीना लगेगा, बट इसको चाहिए जाइए बाजार से खरीदिए और लेके आ जाइए. तो ये क्विकली अवेलेबल है. क्विकली अवेलेबल ये लिख सकते हैं. अवेलेबल अवेलेबल ठीक है. इन शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम. सो इजी अवेलेबिलिटी कह सकते हैं. तीसरा जो होता है तो ये सोल्यूबल इन वाटर. सोल्यूबल इन वाटर. इट इज सोल्यूबल इन वाटर. Soluble in water and therefore it is absorbed by plants easily and quickly, right now. So fourth point is, what is fourth point? They contain high amount of nutrients value. High nutrients, right, which is helpful factor for high yield production, right. Fifth point is that it contains a specific nutrient. Fertilizers are available nutrient specific form. जैसे किसी को पोटेशियम चाहिए तो वो पोटेशियम सिर्फ खरीदेगा, किसी को नाइट्रोजन चाहिए तो सिर्फ यूरिया खरीदेगा. इस तरह से ऐसा नहीं है कि सब न्यूट्रिएंट्स जरूरी है, आपको न्यूट्रिएंट्स जो चाहिए उसके स्पेसिफिक मिलेगा, राइट ना. तो ये सब इसके एडवांटेजेज है. और इट इज प्रोड्यूस्ड ऑन लार्ज स्केल. इट इज मैन्युफैक्चर्ड एट लार्ज स्केल commercially. Disadvantages. First one, excessive use of fertilizer. Use of fertilizers can pollute water pollution. That is a major cause of water pollution. Second, excessive water can wash away the fertilizers and not you absorb by plants properly. Absorbs by plant properly, but polluted widely, right now. The third is, you can say, continuous use of fertilizer
can destroy fertility of the soil. Right now, so continuous use of it is destroy the fertility of the soil. And next one is, they provide short-term benefit, but harmful for microorganisms present in the soil, which are helpful for maintaining the fertility of the soil. राइट, तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि जो फर्टिलाइजर है उसके कुछ एडवांटेजेज और कुछ डिसएडवांटेजेज भी है. लॉन्ग टर्म में फर्टिलाइजर का जो नुकसान होता है, जो साइड इफेक्ट होता है और जो केमिकल उसके जरिए ह्यूमन बॉडी में आता है, वो ह्यूमन बॉडी को भी तरह तरह के डिजीज से रूबरू कराता है. लोग फाइट करते हैं डिजीज के अगेंस्ट और ये जो है वो बॉडी को सूट नहीं करता. तो इस तरह से बहुत जल्दी बहुत सारे इसके साइड इफेक्ट होने लग गए हैं. तो इसलिए अब क्या हो रहा है कि लोग ऑर्गेनिक फार्मिंग की तरफ और ऑर्गेनिक फार्मिंग की तरफ फिर से एक बार जा रहे हैं, लेकिन स्टिल इट इज ए कॉस्टली. सो दैट इज वाई ईजी टू यूज एंड ईजी टू अवेलेबल मोस्ट ऑफ द कॉमन फार्मर्स आर यूजिंग द फर्टिलाइजर्स बिकॉज दे वॉन्ट हाई यील्ड इन शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम. सो ये है फर्टिलाइजर और उसके साथ जो बाकी मैन्योर और पेडिक्योर की कंपेरिजन हमने कंपेरिजन किया था ऑर्गेनिक मैन्योर पेडिक्योर सॉरी मैन्योर की हमने कंपेरिजन किया था. तो ये जो है ये दोनों का आप एडवांटेजेज और डिसएडवांटेजेज समझ गए. और इस तरीके से अगली क्लास में, आज की क्लास यही समाप्त होती है. अगली क्लास में हम फिर बात करेंगे और उसमें हम बात करेंगे कि इरिगेशन की क्या फैसिलिटी है, क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट में इरिगेशन भी आता है, तो इरिगेशन पे क्या क्या किया जा सकता है और क्या क्या अभी हमारे पास अवेलेबल फैसिलिटी है, इसकी चर्चा हम अगली क्लास में करेंगे. थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस. गॉड ब्लेस. कीप वॉचिंग.